जय हिंद दोस्तों, T9 स्कूल्स में आपका स्वागत है। रेलवे ग्रुप डी ALP एग्जाम 2018 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर आपके लिए लेकर आए हैं। बार बार ये क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जाते हैं और बहुत महत्वपूर्ण है 2018 एग्जाम के लिए। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा ये चैनल T9 स्कूल सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे लाल बटन पर जाकर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही उसके पास वाला बेल बटन भी प्रेस कर लें। चलिए शुरू करते हैं। विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है, ये यहाँ पर पूछा है। महासागर से रिलेटेड सवाल एग्जाम्स में पूछे जाते रहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कितने महासागर हैं टोटल। तो टोटल 5 महासागर हैं जिनके नाम है प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशियन, अंध महासागर, अटलांटिक ओशियन, हिंद महासागर, इंडियन ओशियन, दक्षिणी ध्रुवीय महासागर, अंटार्कटिका ओशियन और उत्तर ध्रुवीय महासागर आर्कटिका ओशियन। ठीक है, इनमें सबसे छोटा महासागर उत्तर ध्रुवीय महासागर है। उत्तर ध्रुव में स्थित होने के कारण इसका नाम उत्तर ध्रुवीय महासागर रखा गया है। इसके साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि सबसे बड़ा महासागर कौन सा है। तो प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। ये धरती के 30% भाग पर फैला हुआ है प्रशांत महासागर। इसकी आकृति जो है वो त्रिभुजाकार है। ठीक है, और इसका क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा बड़ा है। यह फिलीपींस तट से लेकर पनामा तक 9,455 मील चौड़ा तथा बेरिंग जलडमरू मध्य से लेकर दक्षिण अंटार्कटिका तक 10,492 मील लंबा है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए इसके बारे में। किस गैस की उपस्थिति के कारण वरुण ग्रह हरे रंग का दिखाई देता है, ये आपको बताना है। यहाँ पर 4 ऑप्शन है, मीथेन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या कार्बन डाइऑक्साइड। इनमें से किसकी वजह से वरुण ग्रह का रंग हरे रंग का दिखाई देता है। ठीक है, तो हम आपको बता दें इसका आंसर है मीथेन। मीथेन के कारण हरे रंग का दिखाई देता है वरुण ग्रह। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वरुण ग्रह कैसे रंग का दिखाई देता है, तो आपका आंसर होगा हरे रंग का। ठीक है दोस्तों, ये जो मैंने ऑप्शन दे रखे हैं ये इसलिए दे रखे हैं कि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, आपको खुद भी सोचने का यहाँ पर टाइम मिल जाएगा। वायुमंडल का सर्वाधिक स्थायी तत्व कौन सा है, ये आपको बताना है। जलवाष्प, आर्गन, नाइट्रोजन या फिर ओजोन। इनमें से कौन सा वायुमंडल का सबसे स्थायी तत्व है, आपने सोच लिया होगा। मैं आपको बता दूं आंसर, जलवाष्प वायुमंडल का सबसे स्थायी तत्व है। वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प का दूसरा नाम आर्द्रता है। इसे आर्द्रता भी कहते हैं। वायुमंडल के संगठन में जलवाष्प का जो योग होता है वो लगभग 2% होता है टोटल जलवाष्प जो होती है वायुमंडल में, परंतु यह मात्रा स्थान स्थान पर घटती बढ़ती रहती है। कुछ स्थानों पर 0% भी होता है, कुछ स्थानों पर 5% तक भी हो सकता है। ठीक है, तो 0 से 5% तक होता है अलग अलग स्थानों पर, लेकिन टोटल जो योग होता है वो 2% होता है। जलवाष्प को आर्द्रता भी कहते हैं। ठीक है, और ये वायुमंडल का सबसे ज्यादा स्थायी तत्व है। ये सारी चीजें याद रखिए। नंदा देवी चोटी किस राज्य में आती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सोच लीजिए। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम या अरुणाचल प्रदेश, इनमें से कौन से स्टेट में आती है। चलो मैं बता देता हूँ, उत्तराखंड में आती है नंदा देवी चोटी। अब इसके बारे में, नंदा देवी चोटी के बारे में जान लेना जरूरी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट इससे क्वेश्चंस बन सकते हैं। नंदा देवी जो है ये भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, दूसरी, और विश्व की ये 23वीं सबसे ऊंची चोटी है। विश्व की 23वीं और भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है नंदा देवी चोटी। अगर भारत की पहली सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो वो कंचनजंगा है। जी हाँ, कंचनजंगा भारत की पहली सबसे ऊंची चोटी है। सर्वोच्च ऊंची चोटी कंचनजंगा। दूसरे नंबर पर आती है नंदा देवी। ठीक है, और जो नंदा देवी का विश्व में स्थान है वो है 23वें स्थान पर, और विश्व की अगर सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो वह है माउंट एवरेस्ट। ठीक है, और उत्तराखंड में पड़ती है नंदा देवी चोटी। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, आता रहता है। उड़ीसा में या तमिलनाडु में या आंध्र प्रदेश में या मध्य प्रदेश में। ठीक है, इसका आंसर है उड़ीसा। उड़ीसा में कोणार्क का सूर्य मंदिर स्थित है। यह 13वीं शताब्दी का सूर्य मंदिर है जो भारत के उड़ीसा राज्य के कोणार्क में स्थित है। यह मंदिर बहुत बड़े रथ के आकार में बना हुआ है जिसमें कीमती धातुओं के पहिए, पिलर और दीवारें बनी हैं। मंदिर का मुख्य भाग आज विनाश के कगार पर है क्योंकि बहुत पुराना हो चुका है, मरम्मत इसकी नहीं होती है। कोणार्क मंदिर के बारे में और 2 इम्पोर्टेंट बातें यह है कि यह यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल है। ठीक है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल है यह, और भारत के जो 7 आश्चर्य हैं उनमें से एक है। ठीक है, संसार के 7 आश्चर्यों में नहीं, भारत के 7 आश्चर्यों में से एक है कोणार्क का सूर्य मंदिर।
अगले क्वेश्चन पर आते हैं, पंजशीर घाटी कहाँ स्थित है। ठीक है, पंजशीर घाटी प्रसिद्ध क्यों है ये आपको बताएंगे, लेकिन पहले सोच लेते हैं कहाँ पर है। नेपाल में, भारत में, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, कहाँ पर है? आंसर है अफगानिस्तान। पंजशीर घाटी अफगानिस्तान में स्थित है। ये घाटी इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि ये बहुत सुंदर घाटी है। पंजशीर घाटी उत्तर मध्य अफगानिस्तान में स्थित एक सुंदर घाटी है। यह अफगानिस्तान की राजधानी काबुल से 150 किलोमीटर दूर है, याद रखें। यह घाटी जो है हिंदू कुश पर्वतों के पास पंजशीर प्रांत में आती है। पंजशीर प्रांत में पड़ती है ये घाटी, और जो पर्वत है इसके पास वो है हिंदू कुश पर्वत। इस घाटी से प्रसिद्ध पंजशीर नदी भी गुजरती है। यहाँ पर अफगानिस्तान का सबसे बड़ा ताजिक लोगों का समुदाय बना हुआ है, और इस घाटी में जो लोगों की संख्या है वो लगभग 1,40,000 है। आता रहता है ये क्वेश्चन। भारत का फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? मिल्खा सिंह, रजत सिंह, भानु प्रताप सिंह या निर्मल सैनी, इनमें से किसे कहा जाता है भारत का फ्लाइंग सिख? मिल्खा सिंह को। मिल्खा सिंह को भारत का फ्लाइंग सिख कहा जाता है। ये बहुत पुराने एथलीट हैं इंडिया के, और पहले ये इंडियन फौज में थे। फौज में से इन्हें चांस मिला था एथलीट्स का, और बहुत तेज भागते थे, इसलिए इन्हें फ्लाइंग सिख भी कहा जाता है। इनके ऊपर मूवी भी बन चुकी है मिल्खा सिंह, जिसमें एक्टर थे फरहान अख्तर। अगला सवाल आता है, भारत के कोरोमंडल तट पर सर्वाधिक वर्षा किस माह में होती है? कोरोमंडल तट पर अक्टूबर नवंबर में, सितंबर में, जुलाई अगस्त में या दिसंबर में, इन महीनों में से किस में सर्वाधिक वर्षा होती है? यहाँ पर सोच लीजिए, तब तक मैं कोरोमंडल तट के बारे में आपको बता दूं, जो कि पता होना बहुत ज़रूरी है। कोरोमंडल तट एक चौड़ा तटीय मैदान है जो पूर्वी तमिलनाडु राज्य, दक्षिण भारत और लगभग 22,800 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में विस्तृत है। यह तट पूर्व में बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में पूर्वी घाट, दक्षिण में कावेरी नदी के डेल्टा और उत्तर में उत्कल मैदान से घिरा हुआ है। तो यहाँ पर सबसे अधिक वर्षा कब होती है? अक्टूबर नवंबर में यहाँ पर सबसे अधिक वर्षा होती है। याद रखिए, कोरोमंडल तट से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य कौन सा है? बार बार पूछा जाता है, गुजरात, उड़ीसा, केरल या राजस्थान। सबसे लंबी तट रेखा वाला जो राज्य है वो गुजरात है। सबसे कम क्षेत्रफल वाला भारत का पड़ोसी देश कौन सा है? सबसे कम क्षेत्रफल वाला भारत का पड़ोसी देश यहाँ पर पूछा गया है। नेपाल, अफगानिस्तान, तिब्बत या भूटान, इनमें से कौन सा है? तो हम आपको बता दूं, भूटान सबसे कम क्षेत्रफल वाला भारत का पड़ोसी देश है, और इसका जो क्षेत्रफल है वो 33,394 वर्ग किलोमीटर है। 33,394, 33394 वर्ग किलोमीटर। ओणम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? केरल, तमिलनाडु, गुजरात या मध्य प्रदेश? आपने अभी तक सोच लिया होगा, मैं आपको आंसर बता देता हूँ। केरल का प्रसिद्ध त्योहार है ओणम। ओणम केरल में मनाया जाने वाला एक मलयाली त्योहार है। यह किसानों का त्योहार है, लेकिन पूरे जो है केरल में धूमधाम से मनाया जाता है। यह त्योहार जो है वो 10 दिन तक चलता है, और देश विदेश से लोग इस त्योहार को मनाने यहाँ आते हैं। ठीक है, केरल का ओणम जो है, केरल का जो है वहाँ का लोकल फेस्टिवल है, बहुत फेमस है, 10 दिन तक चलता है। देश विदेश से लोग यहाँ पर आते हैं ओणम फेस्टिवल को देखने। अगला सवाल आता है, आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन कब हुआ था? यानी ओलंपिक खेल शुरू कब हुए थे? 1896 में, 1872 में, 1905 में या 1912 में? कब शुरू हुए थे यह आपको बताना है। तो मैं आपको बता दूं, इसका आंसर 1896 में शुरू हुए थे ओलंपिक खेल। कहाँ पर शुरू हुए थे ये भी जान लेना जो है ज़रूरी है। तो ये यूनान की राजधानी एथेंस में 1896 में पहली बार आयोजित हुए थे। कहाँ पर? एथेंस में, जो कि यूनान की राजधानी थी। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पर दी है आपको रेलवे ग्रुप डी ALP एग्जाम्स के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक जरूर करें, अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो शेयर करना भी ना भूलें। आप देख रहे हैं T9 Schools, T9schools.com वेबसाइट भी आप हमारी विजिट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर